ফিরে এলাম বিরতির পর নেশামুক্ত সমাজ গঠন নেশামুক্ত ভারত গঠন এই বার্তাকে সামনে রেখেই পায়ে হেঁটে দেশ ভ্রমণে বেরিয়েছে এক যুবক পদগ্রজে ভারত ভ্রমণে ভ্রমণে এক যুবক এবার রাজ্যে এসে পৌঁছালো কর্ণাটকের মাইসুরের কৃষ্ণা মাইসুর পায়ে হেঁটে ভ্রমণ শুরু করে গোটা দেশের মধ্যে নেশামুক্ত যুব সমাজ এবং যোগাকে সারা দেশের মধ্যে ছড়িয়ে দেওয়ার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে ওই যুবকের এবং সেখান থেকে ত্রিপুরায় তার আগমন পায়ে হেঁটে এবং আম্মাসাই আজ গিয়ে পৌঁছায় কৃষ্ণা বাইসুর তবে তিনি যেমনটা জানাচ্ছেন দু বাইশ সালের ষোলোই অক্টোবর কর্ণাটক থেকে পায়ে হেঁটে রওনা করেন ভ্রমণ শুরু করেন দেশের মধ্যে এবং ভুটান নেপাল হয়ে কার্যত ত্রিপুরার ত্রিপুরায় এসে পৌঁছায় আমবাসায় তার বর্তমানে কিলোমিটার এখনো পর্যন্ত পায়ে হেঁটে ভ্রমণ করেছে এই কৃষ্ণা কৃষ্ণা বাইসুর যোগা মাস্টার যোগাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ারই হচ্ছে মূল লক্ষ্য তাই সেই লক্ষ্যকে সামনে রেখেই পদভ্রমণ তবে শুধু রাজ্যে দেশেই নয় দেশের বাইরেও তার এই বিশেষ বার্তা তিনি ছড়িয়ে দিচ্ছেন তবে সেক্ষেত্রে আজকে আমবাসায় এসে পৌঁছাই ওই যুবক এবং আমবাসায় তাকে সংবর্ধনা জ্ঞাপন করা হয় জেলা শাসকের পক্ষ থেকে দলাই জেলার জেলা শাসক সিদ্ধার্থ শিব জয়সওয়ালের সঙ্গে দেখা করেন তিনি এবং কথা বলেন জেলা শাসকের সঙ্গে জেলা শাসকের পক্ষ থেকে সংবর্ধনা দেওয়া হয় ওই যুবককে বিশেষ করে কি বক্তব্য উঠে এসেছে তার এই বিশেষ উদ্যোগকে ঘিরে শুনুন कर्नाटका स्टेट से पूरा भारत मतलब अट्ठाईस स्टेट नेपाल भूटान तीन राष्ट्र का कंप्लीट पैदल यात्रा योगा और पर्यावरण के बारे में जागरूक करने के लिए सर ये पैदल यात्रा 16 अक्टूबर 2022 हजार बाईस मैसूर कर्नाटका स्टेट से स्टार्ट हो गया सर अभी तक लगभग दस हजार किलोमीटर पैदल यात्रा कर चुके हैं और ये त्रिपुरा पंद्रह स्टेट सर इसके पहले कर्नाटका केरला तमिलनाडु आंध्र प्रदेश तेलंगाना महाराष्ट्र छत्तीसगढ़ ओडिशा वेस्ट बंगाल झारखंड बिहार कंप्लीट नेपाल सिक्किम भूटान आसाम मेघालय अभी त्रिपुरा स्टेट चल रहे सर ये पहले करने के लिए मेन रीजन हमारे सारे यूथ लोगों को स्पेशली स्कूल कॉलेज स्टूडेंट्स को योग के बारे में जागरूक करने के लिए मतलब योग क्या है योग का फायदा क्या है स्टूडेंट लाइफ में योग क्यों चाहिए और और एक मेन सब्जेक्ट पर्यावरण के बारे में स्टूडेंट का इंटरेक्शन भी कर रहा हूं सर आ, सर ये त्रिपुरा स्टेट एक वीक हो गया सर एंट्री करके चोरा बेग से वो एंट्री होगी सर वहाँ से इधर जगह एक लबेरी वीक से सब जगह पे जैसे फैमिली मेंबर तरह ट्रीट कर रहे हैं सर सब जगह प्रोग्राम करने के लिए स्कूल कॉलेज में और रुकने के लिए खाना पीने के लिए इसलिए सभी त्रिपुरा लोगों को मैं बहुत बहुत आभारी हूँ सर सर मैं हमारे ये हमारा त्रिपुरा लोगों को और हमारा भारतवासियों को मैं निवेदन कर रहा हूँ प्लीज हर रोज योगा प्रैक्टिस कीजिए हर जगह पे पौधा लगाइए हमारा देश हमारा पर्यावरण सुरक्षित रहिए क्योंकि ये दोनों चीज मानव जीवन के लिए बहुत अत्यावश्यक है आ, सर मैं पैदल यात्रा सुबह छह बजे को वॉकिंग शुरू करता हूँ और शाम पाँच छः बजे तक वॉकिंग करता हूँ बीच हर रोज सभी स्कूल कॉलेज स्टूडेंट्स विजिट करके बच्चों को सूर्य नमस्कार मेडिटेशन प्राणायाम ये सारे चीज के बारे में और इसके बाद स्टूडेंट के हाथ से स्कूल कॉलेज परिसर में पौधा लगाकर इसके सारे चीज के बारे में जागरूक कर रहा हूँ सर ये पूरा सेवा कर रहा हूँ सर वहाँ ये स्पेशली अच्छा लग रहा है सर ये त्रिपुरा से हम लोग कभी कभी हमारा टेक्स्ट में भी पढ़ लिया और कभी कोई मीडिया में दिख लेता लेकिन इधर आने के बाद पता चला कितना सुंदर है सब लोग जैसे फैमिली मेंबर ट्रीट कर रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है सर मैं यहाँ से आ, आज अंबा से में हूँ अंबा से आगरतला जा रहा हूँ अंबा आगरतला से फिर वापस मिजोरम से जा रहा हूँ सर जार मैं हमारा ये भारतवासियों फिर निवेदन कर रहा हूँ प्लीज राइज योर वाइस फॉर दिस कैंपेन टू मेक मोर सक्सेसफुल जय हिंद जय भारत धन्यवाद শুনলেন কৃষ্ণা বাইসুরের বক্তব্য এবং তিনি পনেরো নম্বর রাজ্য তা ত্রিপুরা এর আগে বিভিন্ন রাজ্যে পদ ভ্রমণ করেছেন তিনি স্কুল কলেজে গিয়ে উপকারিতা রয়েছে তা তুলে ধরার পাশাপাশি নেশার কুপ প্রভাব কতটা রয়েছে সেটাও এই বার্তা তিনি পদভ্রমণের মধ্য দিয়ে ছড়িয়ে দিতে চাইছেন সর্বত্রই যার জন্যই তার এই বিশেষ উদ্যোগ অভিনব প্রচার রাজ্যে আপাতত তিনি রয়েছেন সাথে একটা বিরতির পর ফিরে আসছি সঙ্গে থাকুন